हालो एवरीवान वेलकम टू मैं चैनल कोमल कुजस लाइफस्टाइल मैं हूँ कोमल आज इस वीडियो में बेशन का चीला की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड्स ये बहुत ही हिल्दी रेसिपी है और आप इसे ब्रेकफास्ट के लिए बना सकते हैं और फ्रेंड्स मेरी एक रिक्वेस्ट है वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले कि आप इस वीडियो को प्लीस एंड तक देखेगा और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज इस वीडियो को आप आपके friends and relatives में जरूर शेयर कीजे तो सबसे पहले एक पतीले में मैंने एक प्याज लिया है बारी कटा हुआ आधा टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून लालमेज पाउदर, आधा टीस्पून धनिया पाउदर, बनफो टीस्पून हिंग, सॉल्ट एसपर टेस्ट और जीरा और यह सारा जो मसाला है इसे आपको मिक्स कर लेना है सबसे पहले हम इसमें अभी बेसन डालेंगे बेसन मैंने करीबन चार से पाँच टीस्पून बेसन लिया है और अभी इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है इस मसाले में दीरे दीरे मिक्स कीजिए और अब आपको इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी आड़ करना है अभी देखिए मैंने थोड़ा सा पानी आड़ किया और अभी मैं सारा जो बैटर है इसे मिक्स कर लेती हूँ अभी थोड़ा और पानी आड़ करूँगी वो भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजे अभी भी अगर आपको लगे कि ये बैटर थोड़ा सा गाड़ा है तो आप इस पे और थोड़ा पानी आड़ कीजे इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजे और अभी देखिए इसकी परफिक कंसिस्टेंसी आ गई है और अभी ये जो बैटर है चीला बनाने के लिए रेडी है और अभी मैंने तवे पर तेल लगा लिया और इस तरह से आपको बैटर को फैलाना है और अच्छी तरह से एक साइड से बैस से इसे पकने दीजे फ्राइ होने दीजे अभी देखिए बैस से फ्राइ हो चुका है तो अभी आपको इसको स्लोली पलट देना है और यह सारा प्रोसेस में जो ग्यास है इसे मैंने सिम पर रखा है और अभी आपको दोनों तरफ से इसको पलट कर इस चीले को सेक लेना है और देखिए ये पलट के हो गया दोनों तरफ से और ये अभी खाने के लिए तयार है मैंने इसका combination tomato sauce के साथ किया है आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं और friends trust me ये बहुत ही easy recipe है मैं बेशन का चीला इस तरह से बनाती हूँ और friends अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please आप इस वीडियो को आपके friends and relatives में ज़रूर शेयर करें और please मेरे वीडियो को आप thumbs up दीजिए like दीजिए तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए Bye friends, bye, take care, stay home, stay safe, love you all